Hi, good morning. This is Kavita again, and we are here for IGNU MSc DFSM Physiology last topic. And this is the third one, the last slide for physiology, the immune system. And let's start. Here, specific acquired immunity, it refers to the antigen-specific defense mechanism that takes place several days to become protective and designed to react with and remove specific antigen. Adaptive immunity, the adaptation you all know, ki what is adaptation? Situations ke saath saath, jaise jaise environment aapko attack karega, usi tarah se aapka jo andar ka body hai, body system hai, antibodies hai, wo bhi zyada se zyada strong banegi. Jaise aapka environment ne strong, weak attack kiya, to antibodies weak system produce karengi. Strong attack kiya, to strong system produce karengi to fight against the diseases. Use bolte hain adaptation. Antigen presenting cells such as macrophages or activation and proliferation of antigen specific beta lymphocytes. So beta lymphocytes bhi hain jiska activation hota hai. Specific T lymphocytes ka activation hota hai. Then production of antibody molecule, cytotoxic T lymphocytes and cytokines hote hain. The human body can respond to antigen in many different ways. So isme kya hai ki bahut alag alag tarah ki categories hain jisme antigens aapki body mein react karte hain. Kya hai wo? First one is antibody mediated immune system, yani AMIS. By circulating antibodies, also known as humoral immunity, cell mediated immune system, CMIS. By sensitized cells such as cell mediated immune system. तो एक तो हो गया आपका antibody mediated immune system AMIS और second हो गया CMIS. AMIS में antibody circulate करेंगी, CMIS में cell mediated immune system का role होता है. Both system need, दोनों ही system में आपको antigens चाहिए, तो इसमें लिखा है both system need antigens to come in actions and respond in different way. तो antigen उनको चाहिए, infection जो होता ना इसके ऊपर जो antigen होगा, antigen molecule जो होगा वो चाहिए, तभी ये system activate होंगे. Beta cell and T cells, जो आपने beta lymphocytes and T lymphocytes पढ़े, beta cells and T cells of the lymphocyte recognize the specific antigen by means of antigen receptors. Lymphocytes के ऊपर antigen receptors होता है जो antigens को पहचान लेता है. Bound to plasma membrane, जो एक plasma membrane के cell की किसी भी plasma membrane के ऊपर वो लगा होता है. AG receptors on the B cells are antibody molecules that move from cytoplasm to plasma membrane. These are called membrane antibodies. So उनको क्या बोला जाता है? Membrane antibodies बोला जाता है. Scene of action, action किस तरह से होगा? Thymus and bone marrow are the main lymphoid organs. तो thymus भी important है, bone marrow. Thymus for the childhood है. आपने पढ़ा था infants में thymus होना बहुत ज़रूरी है. Otherwise they cannot fight against the diseases in the body. And bone marrow जब हम adults हो जाते हैं. Other organs are lymph nodes, spleen, lymphoid tissues when aging organisms enter the body. Lymphoid organ traps it. तो lymphoid जैसे कोई antigen enter करेगा body के अंदर, तो lymphoid organ उसे trap कर देगा, रोक लेगा. Basic site of entry, कहाँ से site, कौन सी site से entries हो सकती हैं? Tissue से हो सकती हैं. Trap in the draining lymph node, blood system से, blood stream से हो सकती है, और mucosal surface से हो सकती है. अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट एंटीबॉडी मेडिएटेड इम्यून सिस्टम क्या है. जो हमने दो तरह के सिस्टम पढ़े उनमें से AMIS क्या है. इट इन्वॉल्व्स द प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडी मॉलिक्यूल्स इन रिस्पॉन्स टू एंटीजन. जैसे ही एंटीजन एंटर किया तो एंटीबॉडी प्रोड्यूस होना शुरू हो गई एंड ट्रिगर अ रिस्पॉन्स टू इट. तो इसने एक रिस्पॉन्स ट्रिगर किया कि ये काम हमने करना है. AMIS involves the production antibody molecule in response to antigen and is mediated by B lymphocytes. So, इसमें B lymphocytes का role होता है. It is called humoral immunity. इसको humoral immunity भी कहते हैं. तो AMIS हो या humoral immunity हो, आपने same चीज़ लिखना है. Antigen आया और इसने एक trigger किया response, जिसकी वजह से antibody molecules बनने शुरू हुए और इसने क्या किया? B lymphocytes का role होता है. स्पेसिफिक रोल ऑफ AMIS मेन रोल है क्या? इट डिफेंड्स द बॉडी अगेंस्ट फ्री वायरस
bacteria with polysaccharide capsules and toxins that enter the body fluids. Body fluids कौन से हैं? Blood है और lymph है. तो ये क्या करेगा? AMIS free करेगा. किसके against लड़ेगा? Virus के against लगेगा, bacteria के against लड़ेगा, जिसके अंदर polysaccharide capsules होते हैं. आपने structure पढ़ा हुआ है, polysaccharide capsules होते हैं, toxins होते हैं जो body fluid के अंदर घुस गए, जैसे कि ब्लड एंड लिम्फ. तो उनको उनके फाइट के लिए कौन आगे आएगा? AMIS, या उसको बोलते हैं ह्यूमरल सिस्टम, और इसके अंदर बी लिम्फोसाइट्स मॉलिक्यूल्स होते हैं. हाउ मेनी एंटीबॉडीज आर फॉर्म्ड? व्हेन द मेम्ब्रेन एंटीबॉडीज बी सेल सरफेस बाइंड एंटीजन, द बीटा सेल्स इज एक्टिवेटेड एंड डिवाइड प्रोड्यूसिंग अ क्लोन ऑफ डॉटर बीटा सेल्स. द डॉटर बीटा सेल्स आर ऑफ टू टाइप, प्लाज्मा बीटा सेल एंड मेमोरी सेल्स. अब जब मेम्ब्रेन एंटीबॉडीज बीटा सेल्स ने एंटीजन पे का बाइंड कर दिया, तो बीटा सेल क्या हुआ? एक्टिवेट हो गया और उसने मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट करी, और मल्टीप्लिकेशन से क्या हुआ? क्लोन बनने शुरू हुए डॉटर बीटा सेल्स, और ज़्यादा बीटा सेल्स बनने शुरू हो गए. बीटा सेल्स जो डॉटर बीटा सेल्स जो न्यू बने हैं, वो दो तरह के होते हैं. एक होता है प्लाज्मा बीटा सेल और एक होता है मेमोरी सेल. प्लाज्मा बीटा सेल्स जो है एंटीबॉडी फैक्ट्री है. फैक्ट्री में क्या होता है? फैक्ट्री में सामान बनता है, तो यहाँ पे भी एंटीबॉडीज़ बनती जा रही हैं. एंड दे सिक्रीट एंटीबॉडीज ऑन स्टिमुलेशन ऑफ टी हेल्पर सेल्स. एंटीबॉडीज पास इन टू एंड सर्कुलेट इन द लिम्फ टू डिस्पोज ऑफ द एंटीजन. और एंटीबॉडीज बन के कहाँ जा रही हैं? लिम्फ के अंदर जा रही हैं, और ये एंटीजन्स को डिस्पोज कर रही हैं, मार रही हैं. देर आर न्यूमरस एंटीजन स्पेसिफिक लिम्फोसाइट्स इन द बॉडी. बहुत सारी लिम्फोसाइट्स बन गई. द प्लाज्मा सेल माइग्रेट इन टू द साइट ऑफ इन्फेक्शन एंड एक्ट थ्रू द लिम्फ, एंड दे आर सेट टू फॉर्म ह्यूमरल सिस्टम. और उसने क्या बनाया? एक ह्यूमरल सिस्टम बनाया. मेमरी बीटा सेल लिव फॉर लॉन्ग टाइम एंड सर्व टू क्विकली डिस्पोज ऑफ एंटीजन. और मेमरी बीटा सेल जो है बहुत ज़्यादा लंबे समय तक रहती हैं और जल्दी से एंटीजन को डिस्पोज ऑफ करती है, मार गिराती है. ओके, हाउ डू एंटीबॉडीज एक्ट? अब एक्ट कैसे करती है एंटीबॉडी? ठीक है, हमें पता है कि एंटीबॉडीज दो तरह से काम करते हैं, प्लाज्मा बीटा सेल्स हैं, मेमोरी सेल्स हैं, लेकिन काम कैसे करती है? व्हाट एग्जैक्टली दे डू? देर आर फाइव टाइप्स ऑफ एंटीबॉडीज, IgA, IgB, IgM, IgD. देर आर फाइव डिफरेंट वेज. अलग अलग तरह से डिफरेंट वेज हैं इनके काम करने के. पहला तो है न्यूट्रलाइजेशन, उसको न्यूट्रलाइज कर देगी. न्यूट्रलाइज मतलब उसके एक्शंस को रोक देगी. एंटीबॉडीज न्यूट्रलाइज द एंटीजन एंड मेक देम इनफेक्टिव. एक्शंस रोक दिया, डिस्पोज ऑफ कर दिया, इनफेक्टिव कर दिया, ताकि वो दोबारा से कोई टॉक्सिन्स ना बना पाए. द फेगोसाइट्स डिस्पोज द एंटीजन एंड एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स. जो कॉम्प्लेक्स बना है उसको इन्होंने तोड़ देना है. एग्लूटिनेशन इज अ सेकेंड प्रोसेस. उसमें क्या होता है कि जो कुछ एंटीबॉडीज ऐसी होती हैं जो पार्टिसिपेट करती हैं एंटीजन्स को, टू स्टिक टुगेदर इन द क्लब्स दैट इमोबिलाइजिंग देम फॉर ईजी डिस्पोज. तो एक दूसरे के साथ जोड़ देती हैं, जिसकी वजह से इमोबिलाइजिंग फैक्टर आ जाता है, वो मूव नहीं कर सकती हैं, और इनका एक एग्लूटेंस बन जाता है. नेक्स्ट आपका आता है प्रेसिपिटेशन. एंटीबॉडीज कंबाइन कर जाती हैं एंटीजन के साथ और एक प्रेसिपिटेट बनाती हैं दैट आर इजीली इंजेस्टेड बाय फैगोसाइट्स. उनको फैगोसाइट्स खा जाते हैं. इसको बोला जाता है प्रेसिपिटिंस. प्रेसिपिटेशन का क्या है? प्रेसिपिटिंस बनते हैं. ठीक है, प्रेसिपिटिंस कैसे बनते हैं? एंटीबॉडी कंबाइन कर जाती है एंटीजन के साथ और ये प्रेसिपिटेट कर जाते हैं, जो कि फैगोसाइट्स खा लेते हैं, तो इसको बोलते हैं प्रेसिपिटिंस. ऑप्सोनिशनेशन. एंटीबॉडीज कोट करती हैं सरफेस ऑफ माइक्रोब्स एंड मेक देम ससेप्टेबल टू फेगोसाइटोसिस. सच एंटीबॉडीज आर कॉल्ड ऑप्सोनिन्स. तो एंटीबॉडीज हैं ऑप्सोनिन्स, ऑप्सोनिशेशन. एंटीबॉडीज ने कोट कर दिया सरफेस ऑफ माइक्रोब्स को और ससेप्टेबल कर दिया फेगोसाइटोसिस. उसमें फेगोसाइटोसिस स्टार्ट हो गई. कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेशन. एंटीबॉडी एंटीजन कॉम्प्लेक्स एक्टिवेट कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन दैट मे लाइज द वॉल ऑफ बैक्टीरिया. कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेशन में क्या हुआ कि एंटीबॉडीज और एंटीजन जो कॉम्प्लेक्स है उसने उसकी वजह से कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन्स जो हैं एक्टिवेट हो गए. उन्होंने क्या किया आगे? बैक्टीरिया की वॉल को लाइज कर दिया, यानी ब्रेक कर दिया.
इनिशिएट किया इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स, ऑप्टिमाइज किया एंटीजेंस, अट्रैक्ट किए फेगोसाइट्स टू द एरिया ऑफ इन्फेक्शन। सो फेगोसाइट्स जैसे ही आएंगे उन्होंने क्या करना, फेगोसाइट्स ने इनको इंजेस्ट करना शुरू कर देना। सेल मेडिएटेड इम्यून सिस्टम में क्या होता है, इट इज़ द इम्यून रिस्पॉन्स दैट डज नॉट इन्वॉल्व एंटीबॉडीज, इसमें कोई एंटीबॉडीज इन्वॉल्व नहीं है, बट प्रोड्यूस टी लिम्फोसाइट्स, एक्टिवेटेड मैक्रोफोजेस, एक्टिवेटेड एनके सेल्स, साइटोकाइंस इन रिस्पॉन्स टू एंटीजन एंड मेडिएटेड बाय टी लिम्फोसाइट्स बाइंड टू द सर्फेस। इट इज़ द इम्यून सिस्टम, इट इज़ द इम्यून रिस्पॉन्स दैट डजंट इन्वॉल्व एंटीबॉडीज, यानी कि इनमें क्या है, टी लिम्फोसाइट्स का काम है, एक्टिवेटेड मैक्रोफेजेस का काम है, एक्टिवेटेड एनके सेल्स का काम है, साइटोकाइंस का काम है, जो कि एंटीजन के रिस्पॉन्स के जरिए वहाँ पे आएंगे एंड टी लिम्फोसाइट्स को बाइंड करेंगे सर्फेस पे। स्पेसिफिक रोल ऑफ CMIS, मेन रोल क्या है, CMIS डिफेंड करता है बॉडी को अगेंस्ट वायरस एंड बैक्टीरिया दैट एंटर द होस्ट सेल, जो हमारी बॉडी, हम कौन है, होस्ट है, हमारी बॉडी में घुसा है, जिसकी बॉडी में भी जाएगा वो होस्ट हो गया, तो होस्ट सेल, एंड ऑल्सो अगेंस्ट द प्रोटोजोन्स, फंजाई, पैरासिटिक वर्म्स। इट्स डिफेंसिव सेल कैन नॉट डील विथ फ्री एंटीजन्स, ये जो इसके सेल्स होते हैं ये फ्री एंटीजन्स के साथ डील नहीं कर सकते, एंड इट रिएक्ट्स विथ फॉरन टिश्यू ट्रांसप्लांट्स एंड ऑल्सो ओन बॉडी सेल्स बिकम कैंसरस, द कैंसर सेल आर रिसीव्ड एज फॉरन सेल। वे सेलुलर इम्यूनिटी देयरफॉर प्रोटेक्ट द बॉडी बाय, तो इनमें कौन कौन से टाइप्स हैं, क्या क्या, कौन कौन से वेज हैं जिससे प्रोटेक्शन होगा, एक्टिवेटिंग एंटीजन स्पेसिफिक साइटोटॉक्सिक टी लिम्फोसाइट्स दैट आर एबल टू लाइज द बॉडी सेल, डिस्प्लेइंग एपिटोम ऑफ फॉरन एंटीजन ऑन द सर्फेस सच एज वायरस, इन्फेक्टेड सेल्स, सेल्स इन टू इंट्रासेलुलर बैक्टीरिया एंड कैंसर सेल डिस्प्लेइंग द ट्यूमर एंटीजन्स। नेक्स्ट है एक्टिवेटिंग मैक्रोफेजेस एंड एनके सेल, और एक्टिवेट कर देगा ये मैक्रोफेजेस को और एनके सेल को, और इसकी वजह से डिस्ट्रॉय होंगे पैथोजेंस। Stimulating cells to secrete variety of cytokines that functions of this other cell involved in adaptive immune response. And now the mode of action, the cellular immune system is given by T cells. They are the separate T cells for each of antigen that involves invades the body. T cells have invades the body. T cells have life span of 4 to 5 years. So T cells hamesha 4 to 5 years tak wahan rahenge. They acquire the ability to recognize non-cell surfaces and molecule in thymus. Theek hai, mode of action mein sabse pehle T cell ka dekhte hain, jisme bahut sare alag alag tarah ke T cells hamari body mein hote hain jo ki antigens ko pehchan lete hain jo bhi hamare andar aayega. They acquire the ability to recognize non-self. उनके अंदर एक ability है कि वो देख लेते हैं, पहचान लेते हैं कि कौन सा non-self surfaces हैं जो हमारे नहीं हैं. On stimulation, by contact with antigen, the lymphocytes produce a clone of T cells by division. Lymphoblast T cells compromising the clone are committed T cells having specific functions. They are of four types. साइटोटॉक्सिक किलर टी सेल, एक तो है साइटोटॉक्सिक किलर सेल, हेल्पर टी सेल्स, सप्रेसर टी सेल्स, मेमरी टी सेल्स। किलर टी सेल्स दे माइग्रेट टू द साइट ऑफ इन्फेक्शन, दे एक्ट एज रिसेप्टर फॉर फॉरेन एंटीजेंस। व्हेन टी सेल इनकाउंटर्स नॉन सेल्फ सेल, इट्स सर्फेस रिसेप्टर्स ड्रॉ द सेल इन टू फिजिकल कंटैक्ट। किलर टी सेल्स सिक्रीट अ प्रोटीन कॉल्ड परफोरिन, वो एक सिक्रीट करेगा प्रोटीन जिसका नाम है परफोरिन, जो पेंचर कर देगी इन्वेडर सेल। इन्वेडर कौन होगा, बैक्टीरिया भी हो सकता है, वायरस भी हो सकता है, कोई भी इन्फेक्शन जो हमारे अंदर आई है उनके सेल को वो पंचर करेगा। कौन पंचर करेगा, परफोरिन। कौन सिक्रीट करेगा परफोरिन, टी सेल सिक्रीट करेगा। कौन सा टी सेल, किलर टी सेल। Water and ions flow into non-self cell that swells up and lies the infected cell. अब water और ions flow करेगा non-self cell में, ठीक है, bacteria, virus, जो अदर तरह के जो cells हैं जो हमारे नहीं हैं, उस water और ion जब flow करेंगे तो क्या हो जाएगा, cell बड़ा बड़ा और बड़ा होता जाएगा और आखिर में वो टूट जाएगा।
डेथ ऑफ इन्फेक्टेड सेल हेल्प्स द होस्ट इन टू वेज. अब अगर वो इन्फेक्टेड सेल ख़त्म हो गया, टूट गया, किल हो गया, ठीक है, तो हमारे लिए वो कैसे हेल्पफुल है? होस्ट के लिए. होस्ट कोई भी हो सकता है, मैंने आपको बताया, जिसके अंदर इन्फेक्शन गई है वो होस्ट है. इट डिप्राइव्स द पैथोजन ऑफ प्लेस टू मल्टीप्लाई एंड एक्सपोज द पैथोजन टू सर्कुलेटिंग एंटीबॉडीज फॉर डिस्पोजल. अब क्या है कि कैसे हमारी कैसे हेल्प करेगा कि पैथोजन जो है मल्टीप्लाई नहीं कर पाएगा, वो जब टूट गया तो क्या मल्टीप्लाई करेगा. एंड एक्सपोज द पैथोजन टू सर्कुलेटिंग एंटीबॉडीज फॉर डिस्पोजल. अब उसका डिस्पोजल भी होगा. किलर सेल किल्स एन अदर नॉन सेल, और किलर सेल क्या करेंगे और नॉन सेल्फ सेल्स को डिस्ट्रॉय करते रहेंगे. दे डिस्ट्रॉय द बॉडी सेल बिफोर द वायरस कैन एंटर एंड मल्टीप्लाई टू स्प्रेड द इन्फेक्शन. दे कैन ऑल्सो डिस्ट्रॉय कैंसर सेल, और कैंसर सेल्स को भी ये डिस्ट्रॉय कर देगा. हेल्पर टी सेल, दीज सेल्स स्टिम्युलेट बीटा सेल टू प्रोड्यूस एंटीबॉडीज. हेल्पर टी सेल्स बीटा सेल को स्टिम्युलेट करेगा, जिसकी वजह से और ज़्यादा एंटीबॉडीज बॉडी में बननी शुरू हो जाएंगी. इट स्टिम्युलेट्स किलर टी सेल टू डिस्ट्रॉय द नॉन सेल सेल. ऑल्सो किलर टी सेल को भी पुश करेगा कि वो भी नॉन सेल्फ सेल को डिस्ट्रॉय करे. सप्रेसर सेल क्या करेगा, ये इनहिबिट करेगा इम्यून रिस्पॉन्स ऑफ टी एंड बीटा सेल टू फॉरन एंटीजन्स व्हेन इन्फेक्शंस आर कंट्रोल. जब इन्फेक्शंस ख़त्म हो गई तब इनका क्या काम रहेगा, हेल्पर टी सेल और टी किलर टी सेल का, कि ये बार बार और ज़्यादा काम करते ना रहे. और सारे सेल्स तो ख़त्म हो गए, अब क्या करना है, अब इनको रोकना भी है, तो रोकने का काम कौन करेगा, सप्रेसर सेल करेगा. जब सारे खतरा जो है, जो आपका इन्फेक्शन है वो ख़त्म हो गया, सेल सारे मर गए, देन आपका सप्रेसर सेल जो है उसमें काम आएगा. सप्रेसर सेल इनके एक्शंस को रोक देगा, उनको कहेगा बस अब रुक जाओ, अब दुश्मन मर गया. दे ऑल्सो इनहिबिट इम्यून सिस्टम फ्रॉम अटैकिंग बॉडीज ओन सेल. मेमरी टी सेल क्या करेगा, मेमरी टी सेल द सेल कीप रेडी टू माउंट अ रैपिड एंड विक्रस अटैक एज द सेम पैथोजन इन्फेक्ट द बॉडी अगेन. मेमरी टी सेल अपने मेमरी में वो एंटीबॉडी एंटीजन को याद रखेगा कि अगर वही एंटीजन दोबारा आता है तो ये सेल उसको अटैक करके फिनिश अप करेगा. वेरी गुड एक्सप्लेनेशन, और आई होप यू गॉट इट, अंडरस्टैंड हो गया होगा. किलर टेस टी सेल है, हेल्पर है, सप्रेसर है, मेमरी है. मेमरी है याद करने वाला, जो याद रखेगा कौन से किसको हमने मारा था. सप्रेसर टी सेल रोकेगा जब सारी इन्फेक्शंस ख़त्म हो जाएंगी. हेल्पर टी सेल जो है बीटा सेल को, किलर टेस सेल को स्टिमुलेट करेगा कि इन्फेक्शंस को ख़त्म करे. और किलर टी सेल्स जो हैं प्रोटीन सिक्रीट करेगा परफोरिन, जिसकी वजह से इन्वेडर सेल जो है पंचर, इन्वेडर सेल की वॉल को पंचर करेगा, जिसकी वजह से वाटर और आयन उसके अंदर जाएंगे, स्वेलअप होंगे, लाइस करेंगे. लाइस मीन्स ब्रेकअप करेंगे. ठीक है, थैंक यू सो मच, एंड आई होप दिस इज वेरी इजी एक्सप्लेनेशन बट इंटरेस्टिंग ऑल्सो. आपको पता होगा अब कि किस तरह से आपकी इन्फेक्शंस ख़त्म होती हैं. Now next is dual role of TH and TS cells. The killer T cells are the effector cells of CMIS, where our helper T cells and suppressor T cells are regulatory cell of both AMIS and CMIS. तो killer T cells जो है सिर्फ एंड सिर्फ CMIS में काम आएगा, लेकिन helper T cell और suppressor T cells दोनों जगह काम करते हैं, AMIS में भी एंड CMIS में भी. और दोनों ही सेल्स, हेल्पर टी सेल्स और सप्रेसर टी सेल्स, कौन सा प्रोटीन रिलीज करेंगे, इंटरल्यूकिन 2 रिलीज करेंगे, जिसकी वजह से बीटा सेल और टी सेल्स का प्रोलिफरेशन होगा. गॉट इट, आई होप यू अंडरस्टूड. द किलर टी सेल्स आर द इफेक्टर सेल ऑफ CMIS, और हेल्पर टी सेल और सप्रेसर टी सेल्स आर रेगुलेटरी सेल्स ऑफ AMIS एंड CMIS बोथ. दोनों सेल्स प्रोटीन इंटरल्यूकिन सिक्रीट करेंगे, जिसकी वजह से बीटा सेल एंड टी सेल का प्रोलिफरेशन होगा. रोल ऑफ मैक्रोफेजेस, मैक्रोफेजेस क्या है, दे आर द वाइट ब्लड सेल्स, हमने पढ़ा है दैट कॉन्टिन्यूली सर्च. और WBCs का काम क्या है, वो सर्च करेगा क्या इन्फेक्शन है, क्या एंटीजन आया है, जिसकी वजह से, और हमेशा वो रेडी रहेगा इन्फेक्शन सेल्स को ख़त्म करने के लिए. इसमें प्रोसेस क्या है, सबसे पहले जो प्रोसेस रहेगा, मैक्रोफेज करेगा रिएक्ट और रिस्पॉन्ड टू इन्फेक्शन.
दे एनगल्फ द माइक्रोब्स, तो वो माइक्रोब्स को खा देगा एंड डिस्प्ले करेगा एंटीजन टू अलर्ट लिम्फोसाइट्स, ठीक है, आई माइक्रोब्स लेगा और एंटीजन को डिस्प्ले करेगा ताकि लिम्फोसाइट्स अलर्ट हो जाएं. एंटीजन इज हेल्ड ऑन द सर्फेस ऑफ मैक्रोफेज बाय द प्रोटीन दैट मार्क मैक्रोफेज एज सेल्फ सेल. विद एंटीजन मैक्रोफेज मूव टू नियरेस्ट लिम्फ नोड. अब मैक्रोफेज क्या करेगा, एंटीजन के साथ ही लिम्फ नोड तक जाएगा और बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ लिम्फोसाइट्स के साथ मीटिंग होगी. हेल्पर टी सेल रिकॉग्नाइज कर लेगा मैक्रोफेज एंटीजन फ्लैग को और उसको ज्वाइन करेगा. मैक्रोफेज सिक्रीट करेगा एंडोजेनस पायरोजन जिसकी वजह से टी सेल एंड बीटा सेल्स जो हैं ग्रो करेगा और प्लोरिफ्लेट यानी मल्टीप्लाई होंगे. इसकी वजह से आपको फीवर होगा और माइक्रोबल एक्शन जो है स्लो डाउन हो जाएगा. माइक्रोबल मतलब जो इन्फेक्टेड वाला है वो स्लो हो जाएगा. तो फीवर होना एक अच्छी बात है, ठीक है, जिसकी वजह से आपको पता है कि आपकी एंटीबॉडीज़ आपके लिए काम कर रही हैं. इन्फेक्शंस डिसअपीयर. अब यहाँ पे क्या होगा कि इन्फेक्शन डिसअपीयर होगा किसकी वजह से, एजी एंड एवी की इंटरेक्शन की वजह से. टी सेल्स भी होंगे उसमें, नॉन सेल इंटरेक्शन भी होगा. सम ऑफ द लिम्फोसाइट्स रिमेन इन द लिम्फैटिक टिश्यू एज मेमोरी एंड प्राइम्ड सेल दे प्रोड्यूस किलर सेल इफ एंटीजन्स रीअपीयर्स. अगर वो रीअपीयर हुआ देन अगेन मेमोरी सेल्स को पता है कि वो अगर रीअपीयर होता है देन दे विल बी एक्टिवेटेड टू किल दैट इन्फेक्शन अगेन. नाउ ल्यूकोसाइट डेवलपमेंट एंड रेगुलेशन का काम कौन करेगा, ल्यूकोसाइट करेगा. ल्यूकोसाइट और WBCs आर क्लासिफाइड एज ग्रैन्यूलोसाइट. ये ग्रैन्यूल्स के साथ भी होता है, ये ए ग्रैन्यूल्स के साथ भी होता है. ग्रैन्यूलोसाइट्स भी है इसका नाम और सेकेंड टाइप होता है ए ग्रैन्यूलोसाइट्स. डेवलपमेंट कैसा होता है, ग्रैन्यूलोसाइट कैसे बनते हैं. ग्रैन्यूलोसाइट्स आर फॉर्म्ड इन द बोन मैरो फ्रॉम टोटिपोटेंट होम्योपैथिक स्टेम सेल्स, ब्लड फॉर्मिंग स्टेम सेल्स. और स्टेजेस क्या हैं, कैसे बनेगा ग्रैन्यूलोसाइट्स. इट इज़ अ फर्स्ट आइडेंटिफाइबल सेल. इट हैज़ अ लार्ज न्यूक्लियस जिसमें 2 से 5 न्यूक्लियोलाई होते हैं. नो ग्रैन्यूल्स इन द साइटोप्लाज्म, कैपेबल ऑफ सेल डिवीजन एंड पुअर मोटिलिटी. प्रोमाइलोसाइट्स डिवीजन होता है एंड दिस स्टेज द प्राइमरी ग्रैन्यूल्स कम इन टू द साइटोप्लाज्म. प्राइमरी ग्रैन्यूल्स बनना शुरू हो जाता है. माइलोसाइट्स इस स्टेज में न्यूक्लियस फ्लैट हो जाएगा ऑन वन साइड एंड मेटामाइलोसाइट में प्रोड्यूस करेंगे ये ग्रैन्यूल्स. और माइलोसाइट्स आर द लास्ट सेल टू अंडरगो द डिवीजन एंड अमीबॉइड मूवमेंट. अमीबा कैसे मूव करता है, आपको पता है अमीबा स्यूडोपोडियास है ना. एंड अमीबॉइड मूवमेंट अपीयर. बैंड सेल्स they are the later stages of metamyelocytes. By this stage the nucleus is deeply indented and so it resembles the hair band. The cytoplasm is filled with specific granules. और उनके अंदर granules आ चुके होते हैं. Mature granulocytes completely developed cells with lobed nucleus. बहुत सारे granules हैं, lobed nucleus है. And neutrophils are abundant among granulocytes. Granulopoiesis refers to the formation of neutrophils. और बहुत सारे neutrophils बनने शुरू हो जाते हैं. Growth factors that affect granulopoiesis. मतलब neutrophil के formation में क्या क्या काम आता है. अब granulopoiesis का मतलब नहीं है कि granules बनना. Granulopoiesis का मतलब है neutrophils बनना. Okay? तो ग्रोथ फैक्टर्स कौन है, इंटरल्यूकिन 1 है, ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर है, ग्रैन्यूलोसाइट मैक्रोफेज कॉलोनी स्टिमुलेटिंग फैक्टर है, इंटरल्यूकिन 3 है, गैमेटोसाइट कॉलोनी स्टिमुलेटिंग फैक्टर है. नाउ मैक्रोफेजेस देन इनहिबिटरी फैक्टर्स है. इंटरल्यूकिन 1 इट इज अ साइटोकाइन फाउंड इन WBC दैट स्टिमुलेट टू द इन्फेक्शन. The structure of human IL interleukin 1 is the protein factor which is produced by T lymphocytes. So, आपको याद रखना है T lymphocytes produce करता है interleukin 1 protein
and macrophages in the presence of antigen. They cause the T lymphocytes to activate the proliferate interleukin acts on relatively early progenitor cell to stimulate proliferation. Tumor necrosis. TNF stimulate granuloproliferative activity by involving pathway through granulocytes. Then it is granulocyte macrophages, stem cells jo capable hai giving the formations of B cells in the spleen. Then GM-CSF, it stimulates the proliferation of committed cells to form granulocytes, and macrophages, it stimulates the proliferation of precursors of eosinophils. Precursors kaun hote hain? Jo eosinophils banne ke pehle ki jo cell hote hain, unko hum precursors bolte hain. पहले एक सेल बनेगा, उसके बाद की स्टेज एसिनोफिल्स बनेगी. मेगा कैरियोसाइट्स एंड एरिथ्रोसाइट्स अटैक ऑन द मैच्योर न्यूट्रोफिल्स एसिनोफिल्स एंड मैक्रोफेजेस टू एनहांस द इफेक्टर रिस्पॉन्सेज. गैमिटोसाइट्स कॉलोनी स्टिमुलेटिंग फैक्टर, इट इज प्रोड्यूस्ड बाय मोनोसाइट्स फाइब्रोब्लास्ट एंड एंडोथेलियल सेल्स ड्यू टू स्टिमुलेशन ऑफ interleukin 1, it stimulate the proliferation of the processors that are very specific granulocytes. It stimulates neutrophil proliferations, their phagocytosability, produces cytotic free radicals such as superoxide components and activates immune system. Macrophages, it is produced by macrophages, fibroblast, endothelial cells, and they enhance effector response. Next is inhibitory factors. Kallons are the inhibitors produced by mature cell. It inhibits the DNA synthesis and decreasing mitosis. So mitosis nahi hoga to multiplication nahi hogi. Development of agranulocytes. अब एक हमने पढ़ा granulocytes कैसे बनते हैं. Next is agranulocytes कैसे बनते हैं. Agranulocytes are the monocytes and lymphocytes. These develop from bone marrow and thymus. They start as stem cells. The one which are mature in bone marrow are called beta lymphocytes. ये bone marrow में ही maturity इनमें आ जाती है. इन विट्रो डिटेक्शन ऑफ एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन, कैसे हम निकालेंगे कि इनके इंटरेक्शंस हैं. दे कैन बी डिटेक्टेड थ्रू द टेस्ट. सबसे पहला टेस्ट प्रेसिपिटेशन. इफ ए जी एंड ए बी आर प्रेजेंट इन अप्रोप्रिएट रेशियो दे फॉर्म प्रेसिपिटेट इन द ब्लड. ए ग्लूटिनेशन, इफ ए जी इज प्रेजेंट ऑन द सर्फेस दिस वुड फॉर्म अ क्लम्प इन द प्रेजेंस ऑफ एंटीबॉडी. इम्यूनो एसी, this helps in to measure concentration of AG derived from infectious organism or to measure specific AB bound to it. Immunoblotting, different AGs are separated by electrophoresis in solid phase. They are subjected to electrophoresis on nitrocellulose. It is called blotting. Immunohistochemistry, AG is tagged with fluorescent dye. AB binds to AG, location of AG gives the clue of the site of interactions or infections. So this is it, and thank you so much. This chapter is over. I hope you understood. This is very, very interesting topic. It is very, very interesting to me. It is my favorite topic. So if you have any confusions, questions, comments, you can post it in the comment sections. We'll surely give you answers for that. Thank you so much. Have a nice day. Stay safe. Stay protected.